गुड इवनिंग सर। गुड इवनिंग गुड सर। इवनिंग सर। ओके सो कल जो क्वेश्चन किया था हमने, ओके उसको एक बार वापस देख लेते हैं। ओके यस्टरडे सम ऑफ स्टूडेंट हैव सेंड द सॉल्यूशन। ओके सो दिस वाज अवर क्वेश्चन। ओके सो वी हैव ए एंड बी, ओके इन एक्सोर गेट एंड देन ए सेम ए बी इन एक्सनोर गेट। ओके एंड इन द लास्ट एक्सनोर गेट we are putting three variables, okay, and so this will give this will give us what a plus b, okay, this one x xor plus b, okay, and this one x this nor and c, okay, we have to take nor of this three, okay. So what we have done yesterday, some student they have done this one, they have used a plus b c as a complement, okay. So we have to remember one thing, this relation that x nor of three variable, x nor of two variable, okay, is equal to complement of xor gate. This is true only for two variables and or even number of variables. Okay, for odd number of variables, three variables jahan pe hamare questions mein, uske liye ye relation true nahi hai. To kal humne isko humne hamare paas teen variables the, ye aur ye, isko leke humne solve kiya to hamara answer c aa gaya tha. Correct, aaya tha c, aaya tha nahi c aaya tha. Yes, सी आ गया था ना। ओके तो आंसर डी आया था, लेकिन जो यहाँ पे वेरिएबल है, जो टेबल है, टेबल इक्वल टू सी आ गया था, तो हमने बोला था कि सी इक्वल टू वन है तो डी तो एफ इक्वल टू वन होगा, बिकॉज एफ इक्वल टू सी आ गया था हमारा। करेक्ट सर, यहाँ पे ए ए नॉट ए बी सी नॉट इज नॉट इक्वल टू ए प्लस बी प्लस सी एक्सोर वाला, हाँ तो ये ऑड नंबर्स के लिए, मतलब इवन नंबर्स के लिए वो पहले वाला रिलेशन ये ट्रू है आपका, ये आपका ट्रू है, ओके बट थ्री वेरिएबल्स के लिए ट्रू नहीं है। आप चाहो तो थ्री वेरिएबल लेके देख लो, कोई भी थ्री वेरिएबल देख के देख लो, ये निकालो सेम नहीं आएगा। ओके सो थ्री वेरिएबल के लिए करने का, वैसे भी मैंने आपको बताया था कि एक्सोर गेट में टू ही इनपुट जाते हैं। ओके सो उसको करने का तरीका क्या होता है, यू टेक फर्स्ट टू वेरिएबल्स ए बी, ओके एंड देन यू टेक थर्ड वेरिएबल्स और इसके अंदर आपको ये पुट करना होता है। ओके सो कल जो हमने किया था, सी आंसर आया था, उसमें हमने ये मिस्टेक कर दी थी कि हमने इसको इसका इसका कंप्लीमेंट बता दिया था, और इससे हमने जो आंसर निकाला सी आ गया था वो एक्चुअली सही नहीं है। ओके आपके आप वैल्यू पुट करके चेक कर सकते हो कि ये रिलेशन ट्रू नहीं होता है। सो टुडे तो मैंने क्या किया, इसको वापस अगेन सॉल्व किया, तो नाउ यू हैव ए बी सी, ओके नाउ द एक्सोर ऑफ ए प्लस बी, ओके दिस वन एंड देन we have a xnor of a plus b, this one, these two tables are there. Okay, now we have this table, this three tables. Okay, now for this three tables I not the function f. Okay, so what I did, I took this two element y and z. Okay, and I have calculated the two table. Okay, this is alpha, and then for alpha I have taken xnor get with c, so I got these options. Okay, now in these options you can see we have been given four options, a b c d. Okay, so in question there is a misprinting, they want to ask which combination is not possible. Okay, but instead of there are printing mistake, they asked which combination is possible, so answer to d rahega. So out of the four options we have a b c d, okay, d option is not giving us one. All this A, B, C, D, and there are other options also there. They are not given in the question. Okay, so the question that is which combination is not possible. So D combination is not possible. Okay, so you can check the two sir, table again. Z क्या है? Why और Z यहाँ पे क्या है? Y और Z, ये Y आपका A plus B का, ये X nor, okay, और Z आपका A plus B, okay. So I have taken one by one. Which okay. F क्या है? Which can F? F हमारा final answer है ना भी? यहाँ से a plus b आएगा, ये nor gate है, a plus b आएगा, a xor b आएगा, x nor आएगा और c आएगा. तो हमको निकालना है ये option निकालना है हमको, a xor b, okay, इनका nor a x nor b and dot c. हमको actually ये निकालना है. और हमने क्या कर दिया था? इसको equal कर दिया था इसके. यहाँ पे एक्सोर लगा के इसका कॉम्प्लीमेंट कर दिया था, उससे हमारा आंसर सी आ गया था. ओके तो वो सही नहीं है, आप इसको ऐसा नहीं कर सकते हो. यू हैव टू पुट वैल्यू वन बाय वन एंड यू कैन चेक दिस रिलेशन इज नॉट ट्रू. इवन नाउ आई एम गिविंग यू न्यू थिंग, व्हेनेवर यू टेक थ्री वेरिएबल एक्सनॉर, ओके द आंसर विल बी
इक्वल टू थ्री वेरिएबल XOR गेट, समझ आ रहा है? तो थ्री XOR का कॉम्प्लीमेंट नहीं आता है. When you take A, B, C का XOR, that will come equal to XOR gate of three variables. Okay, so you can check here. This is the three variables. ये आपका XOR gate आएगा. Three variables कौन-कौन से आपके पास में? आपका एक variable ये 0, 1 and C. तो odd number of 1 है तो 1 आ रहा है. Okay, then even number of 1 है. C XOR three input में last वाला के three input है. You are getting 0. Now you get 0, 1, 0. You getting odd. So it's coming like XOR. So your A is three variables this XOR gate is coming equal to XOR gate, not the complement of the XOR gate. Okay, so you have to correct this questions again. Okay, so I have drawn the table. You can draw this table and check it to your all answer. You can put one by one entry because we want this output. Okay, you can put one by one entry and check it. Okay, so option D is not possible. Other A, B, C, D are correct. So option to D आएगा. Okay. तो question में mistake थोड़ा printing mistake है. हाँ बोलिए. Three variable वो क्या? एक please repeat करें. Three variable का X or X not. Three variable का जो X not है. हाँ नहीं रहा. Three variable का जो X not है is not equal to complement of three variable of X or. Okay. तो समझ में आ रही. हाँ. So three variable of X not is equal to three variable of XOR. Okay, अब इसको prove कैसे करेंगे? Okay, now prove करने का simple तरीका है, आप ये function ले लो, इसके min terms लिखो. Okay, और आप ये function ले लो, खाली ये वाला a plus b plus c, a plus b plus c के min terms तो हमने कई बार लिखे भी हैं. तो आप इसका min terms निकालो, इसका min terms निकालो, दोनों same आएंगे. तो min terms same आ रहे हैं, इसका मतलब उनका truth table भी same होगा. Okay, so this is your homework. Okay, you have to write the min terms of this one and min terms of this one. Okay, and check karo ki dono ka min term same aa raha hai ki nahi aa raha hai. Same aa raha hai, iska bol raha hu, bar ka nahi bol raha hu, iska bol raha hu. Agar same aa raha hai to ye table sahi hai. Or you can take the value one by one and you can put in this formula and you see that this table will come answer. Okay, so the option D is correct, but the question is option D. They asked, this is not possible. वहाँ पे लिखा हुआ है question में कौन सा possible है, but not possible है. Possible ये ABC है, और भी होंगे. Okay, कहीं बना रहा तो और भी होंगे, यहाँ बना रहा है. Okay, possible बना रहा है, possible ये बना रहा है, possible. Okay, ये भी possible है, but ये option में दे नहीं रखा है. So we are given only four options. Okay, so this is the correct answer, correct way to do this questions. Okay. So, sir, for this type of questions, you have to as you said, you have to take the min terms and you have to check at the table. No shortcut. Shortcut तो बताई दिया मैंने आपको करने का. ये आपको three variable का जो XOR gate का NOR आएगा, वो actually equal to three variables XOR gate. Okay. तो यहाँ पे देखो ना, यहाँ पे देखो सब, ये जहाँ भी odd आ रहा है, one आ रहा है, वहाँ का one आ रहा है. Okay. ये three variables का. Okay. Check कर, आपको आप करके देखो इसको. Yes, करके देखो. ठीक है, ये स्टैंडर्ड रिजल्ट है. दिस इज नॉट इक्वल टू दिस. यस सर, ये सर मेरे समझ नहीं आया सर. भी समझ में कि मैं बोल रहा हूँ, ये तीन, आप तीन वेरिएबल लो, 1, 2, 1, ये निकालो, कोई भी तीन वेरिएबल लो और ये टर्म निकालो. yes, फिर थ्री वेरिएबल लेके ये टर्म निकालो, ये इसके इक्वल नहीं आएगा, बार के कॉम्प्लीमेंट के इक्वल नहीं आएगा. क्योंकि हमने कल जैसे तो किया था, हमने तीन वेरिएबल लिए ये वाले और इसको कॉम्प्लीमेंट कर दिया था हमने. यहाँ पे इसको हमने XOR कर दिया, XOR की जगह और कॉम्प्लीमेंट ले लिया था. तो थ्री वेरिएबल में ऐसा नहीं करते हैं. ये दिस वी डू इन टू वेरिएबल्स करेक्ट, और इवन फोर वेरिएबल्स आल्सो करेक्ट, इवन नंबर ऑफ वेरिएबल्स करेक्ट, बट ऑड नंबर में ये गलत आंसर देता है. okay. जो भी आंसर आपके पास, हाँ जो भी आपके पास आंसर आया है, आप उसको वन बाय वन पुट करके देखो ना. इसमें आपकी जो कॉम्बिनेशन है ए बी सी के जो कॉम्बिनेशन है, वो यहाँ पुट करके देखो कि कल वाले टेबल सी आ रहा है कि नहीं आ रहा हमारा. वो नहीं आएगा. वो नहीं है, नॉट इक्वल टू, गलत है. वो फंक्शन एफ नहीं है हमारा. हमारा फंक्शन जो ये है. ओके, और इसको ऐसा नहीं लिख सकते हम लोग.
चले आगे सर, तो हम लोग ऐसे नहीं कर सकते, अगर हमारे पास तीन वेरिएबल का XNOR गिवन है तो पहले दो का XNOR निकाल लेंगे और उनके रिजल्ट का जो आएगा उसका तीसरे वेरिएबल का XNOR निकाल देंगे। एग्जैक्टली ऐसे तो किया मैंने, मैंने हमारे पास दो वेरिएबल है 1 2, ओके 1 2, उनका मैंने XOR निकाला अल्फा, फिर ये बचा हुआ थर्ड सी, फिर इसका हमने XOR निकाला और उसी से मैंने टेबल बनाई, उसी से मैंने टेबल बनाई है। ओके एक्चुअली इसीलिए मैं बार-बार बोल रहा हूँ कि आपका जो XOR गेट है और XOR गेट है दे आर नॉट अ फंडामेंटल गेट्स, फंडामेंटल गेट आपका और है, एंड है और नॉट है। ओके तो जब ये बोलते हैं कि इसके ना थ्री वेरिएबल्स सब लोग लगाते हैं, चार वेरिएबल लगाते हैं, वो एक्चुअली खाली सिंप्लीफिकेशन के लिए, वो एग्जैक्टली ऐसा नहीं करते हैं। ओके उसमें क्या करते हैं, दो डालते हैं फिर उसका आउटपुट पे तीसरा लेते हैं। ओके तो वो करेक्ट वे है सॉल्व करने के लिए। सर एक मिनट सर, एक स्क्रीनशॉट लेंगे सर। तो ये अल्फा वाई एक्स नॉर जेड है कि वाई एक्स? हां बोलिए सर, कैमरा ऑफ हो गया। यस वन मिनट, वन मिनट, लेट मी ऑन द कैमरा। ओके Just give me one minute. Okay. Sir, वो table में alpha y x or z है या फिर y x or z है यहाँ पे? यहाँ पे? ये alpha आपने alpha table में जो लिखा है y x or z है कि y x or z है? X or है ना? भी हमको x or तो लेना है? हमको x or तो लेना है? हाँ एक मिनट, दे दो। Yes, 1 minute. अभी ठीक है? Yes sir, ठीक। हाँ। Yes sir. Okay. So हम exactly हमको तो XNOR ही लेना है ना? कि ये है, ये variable, ये output आ रहा है, ये output आ रहा है, इनका ये XNOR ही लेना है, XOR नहीं लेना है। Okay. दो का XOR लेना है, C का भी XNOR लेना है। तो मैंने पहले इन दोनों का ले लिया, फिर इनका जो output आया, उसका C के साथ XNOR ले लिया। Okay. तो ये पहले इन दोनों का XNOR ले लिया, ओके, और इस इन दोनों का जेड एंड वाई का उनको मैंने, उसको मैं अल्फा कर दिया, ओके, और फिर ये अल्फा का मैंने सी के साथ ले लिया, तो ये फाइनल आंसर आ गया हमारा। ओके अब करके देखना और बताना मुझे। आई एम इरेजिंग दिस वन, कैन आई इरेज दिस वन? यस सर। So this was a good question. Okay, ये gate इसी में आया था। Okay, so you have to be very careful. Sometimes you have to be very careful. Okay, some simply mathematics जब तक पूरी पता exactly information नहीं हो कि ये बराबर होते हैं या नहीं होते हैं, we should not do. Okay, now today we are starting our topic encoders and decoders. Okay, so encoders का मतलब क्या होता है? Code करना. Encoders, put adding encoders. So encoder is basically what? Okay, so suppose we have different number systems. Okay, हमारे पास में क्या है? Decimal number system है, okay, decimal number system है, okay, from 0 to 9. Okay, we have octal number system. Okay, octal number system where we have 0 to 7. Similarly, we have hexadecimal number system. Now, these number system, I want to code in the binary number system. Okay. So, what decoder does? So, in decoder, we have m inputs. For example, decimal number में मेरे पास 10 inputs हैं. Octal numbers में मेरे पास 8 input हैं. Okay. So, we have total number of m inputs. Okay. So, I'm writing here. I have m inputs. Say, this is my say D0, okay, or D0, huh? Okay, D0, D1, and so on. I have up to D7, or D7 or Dn-1. बोल दो. अभी मैं in general कर रहा हूँ m-1. Okay, so we have 0 to m-1. That means we have total m inputs. We have m inputs, okay,
only one input is high at a time. Okay, so at a time पे क्या होगा, ओनली वन इनपुट हाई होगा, मतलब जिसको हमको कोड करना है वही हाई रहेगा. ओके, और यहां पर क्या होगा, यहां पे आपके बाइनरी डिजिट्स होंगे. बाइनरी डिजिट मींस ए जीरो ए वन ओके अप टू ए एन माइनस वन. ओके, दैट मींस वी हैव एम इनपुट. ओके, एंड देन वी हैव हियर एन बिट आउटपुट, एन बिट बाइनरी नंबर, एन बिट आउटपुट. So this is your decoder. Now अब बताइए मुझे कि जैसे मुझे अगर octal number system लेना है तो यहाँ पे कितने inputs होंगे octal number system के लिए? Zero to seven. That means eight only. Okay. और अगर मुझे अगर octal number system को binary में code करना है तो मुझे कितने bit binary चाहिए? कितने bit का binary चाहिए? तीन बिट का चाहिए, चार बिट का चाहिए, दो बिट का चाहिए, तीन बिट का चाहिए. वेरी गुड. ओके, क्योंकि एनी नंबर फ्रॉम जीरो टू सेवन, जीरो वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स सेवन, ओके, आई कैन राइट इन थ्री बिट बाइनरी नंबर. ओके, इसके लिए चौथा जरूरत नहीं है, बिकॉज दिस इज जीरो जीरो वन, दिस इज योर जीरो वन जीरो, ओके, दिस इज योर जीरो वन वन, ओके, दिस इज वन जीरो जीरो, सिमिलरली दिस इज वन जीरो वन, दिस इज योर सिक्स. सिक्स कैसे लिखते हैं? सिक्स कैसे लिखते हैं? वन वन जीरो, वन वन जीरो, वन वन जीरो, ओके, टू सेवन वन वन वन, ओके, सेवन वन वन वन. सो ओनली वी नीड थ्री डिजिट. जब आगे जाएंगे तो उसके लिए जो डेसिमल नंबर है, देन वी नीड फोर डिजिट. ओके, सो नाउ थ्री बिट इज इनफ टू कोड एनी ऑक्टल नंबर सिस्टम. ओके, सो नाउ पुट द हेडिंग ऑक्टल टू बाइनरी एनकोडिंग. हाँ हाँ बोलिए सर. यहाँ पे आपने बोला ओनली वन इनपुट इज हाई एट अ टाइम. हाँ, इसका मतलब एक इनपुट मतलब सब कुछ जी जीरो हाई है, भी तो मुझे जीरो होगा. भी मुझे एक जिस इनपुट को मुझे कोड करना है उसको मैं हाई रखूंगा, बाकी सब कुछ जीरो रखूंगा. अभी देखते हैं ना, करते हैं देखो. ओके, नाउ पुट द हेडिंग ऑक्टल टू बाइनरी एनकोडर. ओके, सो ऑक्टल डिजिट क्या है? ऑक्टल डिजिट, फर्स्ट हम टेबल टू टेबल बना ले, फिर उसका लॉजिक सर्किट बनाएंगे. तो ऑक्टल डिजिट वी हैव 0 1 2 3 4 5 6 7. ओके, एंड करस्पॉन्डिंग टर्म्स आई कैन राइट D0 D1 D2 D3 D4 D5 D6 and D7. ओके, नाउ आई वांट टू राइट, this is my input and output. What I want binary numbers in 3-bit code. Okay, this is my, okay, now I want binary means I want a1 a2, okay, a1 a0, okay, so this is a2 a1 and this is my a0. So this is the most significant digit. जैसे मैं कोई नंबर लिख रहा हूँ 111, दिस इज द मोस्ट सिग्निफिकेंट डिजिट. ओके, एमएसबी एंड दिस इज योर एलएसबी. तो उसी ऑर्डर में लिख रहा हूँ मैं A2 A1 A0. ओके, नाउ व्हाट आई विल डू, आई विल मेक द कॉम्बिनेशंस ऑफ A2 A1 A0. ओके, थ्री वेरिएबल्स, एट कॉम्बिनेशन पॉसिबल, 0 0 0 4 1 1 1 1 0 0 1 1. ओके, देन 0 0 1 1. 0 1 0 1 0 1 0 1. ओके, तो दिस इज माय ट्रुथ टेबल. ओके, नाउ ट्रुथ टेबल से हमको क्या करना है, हमको फंक्शन लिखना है. ओके, सो आई कैन राइट, सो इफ आई वांट टू राइट से A2, ओके, तो जहां जहां पे वन है A2 में, जहां जहां पे वन है उसके करस्पॉन्डिंग D लिख दो उस पे. जैसे D4 है तो यू कैन राइट D4 D5 D6 एंड D7. ओके, नाउ इफ आई टेक A1 में कहां D1 है, कहां वन है? आवाज भी क्लियर नहीं, प्लस स्क्रीन भी क्लियर नहीं. अभी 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 बीच में डिस्टरबेंस हुआ था, अभी ठीक है? नहीं सर, अभी पूरा कोड ब्लर है. नो सर.
अभी ठीक हो रहा है? वो सर इंटरनेट तो आ रहा है, सर ब्लर हो रहा है सर, फोकस हाँ, नहीं। एक मिनट, मुझे तो फोकस दिखा रहा है, अभी फोकस है सर, बार बार रीफोकस हो रहा है सर, रीफोकस हो रहा है बार बार। ओके एक मिनट दो मुझे। तो टेबल उतारो, अभी ठीक है? अब ठीक है सर। हाँ ओके यस ओके सर, फिर क्लियर नहीं आ रहा। अरे ऐसे क्यों हो गया? हो गया सर, सही हो गया। हाँ सही हो गया क्या? यस सर, अब फोकस है सर। यस सर यस, कुछ चेंज कर, कुछ सेटिंग चेंज किया नहीं मैंने। ओके ए वन में क्या आएगा बोलिए सर, ये वाला थोड़ा रिपीट कर दीजिए ना, A2 वाला। हाँ A2 में क्या, जहाँ जहाँ पे वन है ओके, उसके करस्पॉन्डिंग ये टर्म ऑक्टल नंबर लिख दो, जहाँ जहाँ वन है ओके। सो A1 में क्या होगा, D2 D3 ओके, और क्या आएगा, D6 D7 ओके, D6 D7 ओके। सिमिलरली नाउ टेक A0, A0 में क्या आएगा, बोलिए D1 D3 देन D5 D5 भी है एंड D7 भी है, वेरी गुड ओके। अब देखो ये कैसे सर्किट कैसे काम करता है। नाउ सपोर्ट आई वांट आई टोल्ड यू एट अ टाइम, इसको इस तरह से लिखने का कोई लॉजिक है सर? मैं बता रहा हूँ ना, नाउ ओनली वन आउटपुट इज एट अ टाइम इज हाई ओके। तो यहाँ पे क्या करना है, अगर मेरे सारे इनपुट बंद है, अब देखो यहाँ पे D0 कहीं पे भी नहीं आ रहा है, D0 कहीं पे भी नहीं आ रहा है, स्क्रीन ब्लर हो रहा है, ब्लर हो रहा है क्या सर? यस सर, रीफोकस हो रहा है सर, रीफोकस हो रहा है सर, क्लियर नहीं आ रहा, रीफोकस हो रहा बार बार सर, वीडियो भी अटक रहा है। एक मिनट दे दो, मैं आप क्या इंटरनेट पर नहीं आ रहा पता नहीं, जस्ट गिव मी 1 मिनट सर, इंटरनेट वो है सर, वो लो है सर। अभी फोकस तो है? नहीं सर, फोकस नहीं है सर। नहीं सर, अभी अब हो गया, अब है सर, अब हो गया। ओके दिख तो रहा है ना, काम तो चला लोगे ओके। नाउ सपोज हियर यू कैन सी दिस टर्म, वी आर 3-3 बाइनरी बिट, इसमें D0 कहीं भी नहीं है। D0 is our don't care condition. D0 is don't care condition. We don't need this one condition. Okay. Now if I want to code 000, तो मैं क्या करूँगा? सबको off कर दूँगा. If my D1 is off, D2 is off, D3 off, D4 off. आपका मतलब zero है. If all the terms D1, D3, D4 zero, so this combination will give me what? 000, isn't it? Yes, sir. If all the terms are off. Okay, this game is 00. So for that we don't need any extra thing. Okay. Now I want to code D1. So मैं क्या करूँगा? D1 को high कर दूँगा, बाकी सबको zero कर दूँगा. Okay. So if I make D1 high, तो कौन सी term में one आएगा? D1 is only here. Here no D1. So what will become? This term will become zero. This term also zero. Only A0 will be one. So this become one. Okay. So if I want to make तो मैं यहाँ पे क्या बता रहा हूँ, अगर आपको D1 को कोड करना है तो D1 को हाई कर दो, कैसे D1 को हाई कर दिया, बाकी सबको जीरो कर दो, तो बाकी सबको आपने जीरो कर दिया तो आपका A1 जीरो हो गया, दिस इज योर A2 A0 ओके, तो आपका A0 तो वन हो जाएगा, ये सब जीरो जीरो है, दिस इज वन, दिस इज हाई,
this is zero, this is low, this is low, this is low, this is low, everything is low. So total A0 will be 1 and this will be 0. Okay. So not to truth table is correct. So in this way, we can code any by using this truth table, we can code any octal number into binary number. For example, if I want to code D2 equal to 2. Okay. So D2 को high कर दूंगा मैं. जैसे मैं D2 को high किया और बाकी सब को 0 किया. D2 is only present here. Okay. D2 is only present in A1. So other terms will be 0. So this is your binary code for D2. Okay. Similarly, if I want to do D3. हाँ. हाँ बोलिए. सर समझ गया मैं. जो term को high करना है तो बाकी सब automatic आ जाएगा. Automatic आ जाएगा. Very good. Okay. So this is your decoder. Okay. अब इसका हमको logic diagram बनाना है. लॉजिक डायग्राम कैसे बनेगा? यू हैव इक्वेशंस, ओके? अब इस इक्वेशन से यू ड्रॉ द लॉजिक डायग्राम, बनाओ लॉजिक डायग्राम. हाँ, सो नाउ आई एम पुटिंग, हाँ बोलिए धुरी बोलो. नहीं समझ में आया, ब्लर होते, मतलब क्या लिखा नहीं समझ में आया, बीच बीच में ब्लर हो रहा है. टेबल बिल्कुल देखा नहीं क्या तुमने? टेबल देखा तुमने? लिखा हुआ है लेकिन उसके बाद हाँ टेबल जो जहाँ टेबल में जिस भी नंबर को आपको कोड करना है उसको हाई कर दो. जैसे D1 कोड करना है तो D1 को हाई कर दो. ओके D1 इज हाई मतलब D1 1 ऑल अदर थिंग्स आर 0. सो इफ यू पुट हियर D1 इक्वल टू 1 अदर थिंग्स 0 तो ये क्या हो जाएगा? ये 1, ये सब 0, ये 0, ये 0 और ये सब भी 0 हो जाएगा. सो यू आर A2, यू हैव आवर टर्म इज A2 A1 A0. So A2 is 0, A1 is 0, only A0 is 1. D1 equal to 1. So हमने D1 को octal number system को binary में हमने code कर दिया. Okay? Similarly, if you want to code D2 in binary, तो D2 को high कर दो. D2 is only present here in the three equations. Here present. Make it 1. Other all things are 0. So when you make other things 0, this will come as this one. Now it is clear? यही तो तीन होता है. तीन क्या होता है? 1 + 2 बाइनरी में. Okay, the weight of this digit is 2 power 0. The weight of this digit is 2 power 1. 2 power 0 is 1. 2 power is 2. So this is 3. Okay. Similarly, if you want to do 4, so 4 में क्या करोगे तुम? D4 को कर दो. If you do D4. Sir, मतलब ये जो common है sir, उसी को high करना है sir. जिस भी number को आपके पास eight क्या है? 8 inputs हैं. जिस number को तुम high करोगे. उसके करस्पॉन्डिंग ये ट्रुथ टेबल आपको कोड बता देगी कि इसका कोड क्या है. ओके सर. मशीन को बताना है ना भाई? हम मशीन को बता रहे हैं. यस सर, यस सर, मशीन को बता. ओके ठीक है. सो दिस इज योर नाउ प्लॉट द लॉजिक गेट फॉर दिस वन. ओके सो वी हैव व्हाट? दिस आर व्हाट? एट. इफ आई वांट टू डू एट ए2 ए1 ए0 तो कैसे करेंगे? इफ यू वांट ए2 यू वांट चार और गेट तो लगेगा. ओके सो यू हैव 4. ओके सो आई हैव D1 D2 D3, D4, D5, D6, D7. Okay. So for A2, I want D4, D5, D6, D7. So I want D4. Okay. I want D5. I want D6. I want D7. Okay. And this will give you what? A2. Okay. This will give you A2. Similarly, now we have one more OR gate. Okay. This is for A1. A1 ke liye aapko kya kya chahiye? We need D2. D2, then D3, okay, and then we need D6, and we need now D7, okay, so A1, now I want A0, so A0 ke liye kya chahiye? We have A0, okay, so A0 ke liye humko chahiye D1, D3, okay, D5, now you want D7. ओके नाउ जिस भी नंबर को आप हाई करोगे D1 किसी में नहीं गया क्या? D1 किसी में नहीं गया क्या? D2 D1 इधर आएगा. ओके D1 सो 3 0
हाँ ए जीरो. सो डी जीरो नहीं चाहिए हमको, डी जीरो, डी जीरो इज डोंट केयर कंडीशन. सो ओनली इन छह से काम चल जाएगा. इन सबको अगर ऑफ कर दोगे सो ऑटोमेटिकली यू विल गेट जीरो जीरो. उसके लिए हमको एक्स्ट्रा इनपुट नहीं चाहिए. ओके नाउ यू मेक, हाँ मेरे साइड से पूरा स्क्रीन ब्लर हो रहा है. इंटरनेट बाकी लोग का कैसे हो रहा है क्या? यस सर ब्लर है. यस सर. यस सर. यस सर. तो अभी क्लास आज यहीं पे बंद करते हैं. ठीक है कल कंटिन्यू करेंगे फिर. सतीश आर यू देयर? जस्ट गिव मी वन मिनट. सर हाँ ये बोर्ड ब्लड आ रहा है क्या? भी क्लियर दिख रहा है लेकिन अब जब आप एक्सप्लेन कर रहे थे तब तो ब्लर था. ओके सर आज काफी प्रॉब्लम कर रहा है, वीडियो प्लस ऑडियो दोनों ही क्लियर. ओके चल ठीक है. तो अभी एक इस टॉपिक को समझ लो, कल कंटिन्यू करेंगे. ओके सो दिस व्हाट वी आर डूइंग, हमारे पास में आठ इनपुट, कंटिन्यू कीजिए, काम चल जाएगा. आठ इनपुट है और थ्री हमारे पास आउटपुट है. दिस इज कॉल्ड 8-to-3 डिकोडर. ओके 8-to-3 डिकोडर. ओके जिस भी नंबर को कोड करना है उसको हाई कर दो. ओके अदर अदर. ओके सो दिस विल गिव यू दैट बाइनरी डिजिट. ओके सो दिस इज 8-to-3 डिकोडर. नाउ वी हैव टू डू डेसिमल टू बाइनरी डिकोडिंग. ओके दिस वॉज octal to binary. Okay now we'll do decimal to binary exactly same way. So now we have decimal to binary decoding. decimal to binary decoder. ओके सो डेसिमल में हमारे पास कितनी टर्म्स है? नौ टर्म्स है. कौन कौन सी टर्म्स है? नौ. ओके वी हैव जीरो डेसिमल. ओके डेसिमल जीरो वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स सेवन एट नाइन. ओके सो आई कैन राइट दिस इज अ डी जीरो डी वन डी टू डी थ्री डी फोर डी फाइव. ओके डी सिक्स ये लास्ट फिर ऑफ करते हैं. डी एट डी एन दिस इज सेम. ओके नाउ आई हैव टू कोड दीज नंबर इनटू बाइनरी. ओके सो बाइनरी में कितनी डिजिट चाहिए मुझे अभी? हाउ मेनी डिजिट आई वांट इन बाइनरी? इफ आई वांट फोर. ओके सो आई वांट फोर. ओके सो आई वांट ए थ्री, आई वांट ए टू, आई वांट ए वन एंड आई वांट ए नॉट. ओके नाउ आई हैव फोर वेरिएबल्स. सो फोर वेरिएबल मींस we have total only 16 possible combinations of these numbers. Okay so I'll write here what 1 2 3 4 5 6 7 8. Okay 9. Okay so this is 000. Okay so 16 possible number means 80. 1 2 3 4 5 6 7 8. Okay now baki kya hoga? Here this is D zero. So this is your A three, A two, A one, or A zero. Okay. So I want 80. Okay. This will be 0 1 2 3 4 5 6 7 8. Okay. This will be 1 1. Bagi one ka kya hoga? Niche ka unka kya hoga? सर बाकी डोंट केयर कंडीशन. वेरी गुड. ये हमको जरूरत ही नहीं है, बाकी हमारे पास नंबर ही नौ है. ओके सो दिस विल बी नाउ 40. सर ये डी जीरो के बाद ए क्या लिखा है सर? ए थ्री ए टू के लेफ्ट साइड में कहाँ पे? ए थ्री ए टू ए वन ए नॉट. ओके ओके सर. सो नाउ 40 वन टू थ्री फोर वन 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 जीरो जीरो. ओके नाउ 20 टू वन टू जीरो 2 1 2 0. ओके नाउ 0 1 0 1 0 1 0 1 0 1. ओके नाउ कैन यू राइट द फंक्शन फॉर a3 a2 a1 and a0? कैन यू राइट द फंक्शन?
if I want to write A3, so A3 कहाँ पे वन है? D8 D9, okay? D8 plus D9. Very good. A2 में क्या क्या आएगा? D4 D5 D6 D7. Very good. A1 में क्या आएगा? D1 D2 D3 D6 D7. Okay. And A note में क्या आएगा? हाँ D7. और A note में क्या आएगा? D1 plus D3 D5 D7 D9. Okay. Very good. Okay. Now suppose you want अगर आपको सबको ऑफ कर दोगे तो D00 ऑटोमेटिकली कम. ओके, नाउ सपोज यू वांट D1. ओके, सो मेक इट हाई. D1 ये जहां 11 लिखा है वही आया. हां, जहां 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 1 लिखा है उसके करेस्पोंडिंग D ले लिया हमने. ओके सर. ओके, सो नाउ जहां अब आपको इसको कोड करना है 1 को. वॉइस इज अगेन ब्रेकिंग. 1 को कोड करना है अगर. ओके, तुम बोले नहीं दे रहे हो. बोलने से पहले बोल लो कि वॉइस कट रहा है. अभी तुमने क्वेश्चन पूछा, बताया, उसके बाद मैंने कुछ बोला भी नहीं. You have to keep some patience, na? If there is a slow internet. Okay? Now, if I make D1 high, okay? So D1 is high. All other things are what? Zero. So what you'll get? Number kya aayega aapke paas mein? 1 0 0 0 0 0 0 1. Okay? So this is a four digit bit. Okay? So now what we are doing? Decimal to? D2. 4 bit. Okay? Binary. Now if I want D2. Suppose if I want D2, you make D2 high. D2 कहाँ पे? Only D2 is here. All that you make zero. So what will become? 0 0 0 1 1 0. Okay. Okay. So in this way, you can code. First thing is code करना, फिर decode करना. Now we are using truth table. We are making truth table so that we can teach the machine. Okay. So now ये इस तरह से ये machine will follow. Now you have to write the logic. You have to plot the logic gate for these functions. Okay, draw karo abhi logic gates. Kaise karoge? So this is your homework. Now you know the equations. Okay, you can put the logic circuit. Okay, this is your homework. Now tomorrow we will start with decoder. I am stopping here. Okay. Sir. हाँ बोलिए. Sir, यहाँ पर decoder क्यों लिखा? क्या? Decoder, sir, how? Yeah, this is encoder. This is encoder. This is encoder. Encoder. Okay. Decoder. We start on start. Okay. So we are only coding. Okay. One number system to other number system. Decoder is just the opposite of this encoder. Okay. So we will do it tomorrow. We have a code and we will decode that code. Okay. Any other question? Any other question? So I'm stopping here now. Okay. Okay. Okay, sir. Thank you very much, sir. Thank you, sir. Thank you.